हाय गाइस, हम लोग अपने एक्सपेक्टेड हॉल्ट से पहले ही रुक गए ठंड की वजह से। उंगली एकदम ठंडी हो गई तो एक चाय पियेंगे। कहाँ रुके हम लोग? फ्लोर्स। फ्लोर पे रुके हैं अभी, जबकि हमको रुकना था होशियारपुर। ठंड की वजह से रुकना पड़ गया। देखो हम पूरे गीले हो गए, पूरे कपड़े गीले हो गए फॉग की वजह से। ठंड तो है। तो अभी यहाँ पे चाय पी के निकलेंगे, बाकी देखते हैं। अब अगला डेस्टिनेशन सीधे होशियारपुर।